अंबुज श्रीवास्तव। स्टार्ट करें सर। आज हमारे साथ अंबुज श्रीवास्तव सर हैं जो कि गोमती नगर से हैं। सर की बॉडी में ओवरऑल दर्द रहता था। अभी सर से पूछते हैं, सर ने आज सेकंड सेटिंग ली है तो सर बताएंगे कि सर को कितना बेनिफिट हुआ है इस ट्रीटमेंट का। सर काफ़ी अच्छा रहा। पहले दिन तो मैं जब आया था तो दर्द काफ़ी था बॉडी में, और जब इन्होंने करा मेरा जो भी तो काफ़ी आराम मिला था मुझे। 1-2 घंटे तो काफ़ी रिलैक्स था, लग रहा था दर्द गायब है शरीर से। लेकिन फिर थोड़ा-सा हाँ, शाम के बाद से फिर थोड़ा दर्द शुरू हुआ। हाँ, लेकिन अभी आज और हल्का महसूस कर रहा हूँ मैं, काफ़ी हल्का महसूस कर रहा हूँ। ओवरऑल मैं आज काफ़ी अच्छा महसूस कर रहा हूँ और मुझे लगता है कि और आराम। कितना % आराम होगा सर आज? आज मुझे तो अभी तो दर्द लग ही नहीं रहा है। अच्छा। वैसे तो मैं अगर 100% बोल दूँ तो थोड़ा-सा गड़बड़ हो जाएगा। लेकिन अभी घर पे जाके आपको एक दिन बाद फिर आपको और बेटर रिजल्ट मिलेगा। लेकिन हाँ, अभी का क्या है कि अभी मुझे स्टिफनेस बॉडी में एकदम नहीं फील हो रही है, काफ़ी अच्छा महसूस कर पा रहा हूँ मैं। और सर का बेसिकली बॉडी बहुत ज़्यादा स्टिफ थी आफ्टर फर्स्ट सिटिंग, तो मुझे पता था कि सर का एक सिटिंग में तो होने वाला नहीं है क्योंकि बॉडी में ओवरऑल सर स्टिफनेस बहुत ज़्यादा थी। अभी सर का क्या है, सेकंड सिटिंग के बाद मुझे भी लग रहा है कि मैनिपुलेशन करने के बाद मुझे लग रहा है कि वाओ कितना अच्छा रिजल्ट आया है। तो अभी सर को बहुत ज़्यादा बेनिफिट होगा। अभी थर्ड सिटिंग की सर की रिव्यू दोबारा से लेंगे। ठीक है सर। ब्रीथ इन, ब्रीथ आउट। अभी सर आप सीधा लेटेंगे। सर ब्रीथ इन, ब्रीथ आउट। एक और ब्रीथ इन, ब्रीथ आउट। ठीक है, डिकम्प्रेशन। टेक अ डीप ब्रेथ, ब्रीथ आउट। ठीक है, अब आपको उल्टा लेटना है। सामने देखना है सर। आप थोड़ा किनारे आएंगे, हल्का सा किनारे, बिल्कुल बैठ कर किनारे। बस बस हाथ और बॉडी बस आपकी रिलैक्स मोड में रहेगी। बिल्कुल ऐसा रहेगा जैसे आप सो रहे हैं, ऐसा फील करना चाहिए। सर ब्रीथ इन, ब्रीथ आउट। वेरी गुड। ब्रीथ इन, ब्रीथ आउट। टेक अ डीप ब्रेथ, ब्रीथ आउट। बिल्कुल लूज, बिल्कुल लूज। ब्रीथ इन, ब्रीथ आउट। इसको इस तरह उठाएंगे। टेक अ डीप ब्रेथ, ब्रीथ आउट। अभी इधर उठाएंगे। दर्द कर रहा है। हाँ, वो थोड़ा सा होगा। ब्रीथ इन, ब्रीथ आउट। नाइस। टेक अ डीप ब्रेथ, ब्रीथ आउट। लूज लूज रिलैक्स। और सर आपको हाँ लॉक कर लेंगे। बिल्कुल लूज छोड़ेंगे बॉडी। टेक अ डीप ब्रेथ, ब्रीथ आउट, रिलैक्स।
थोड़ा नीचे आएंगे, टेक अ डीप ब्रेथ, ब्रीथ आउट, हल्का स्लो, सर आपको उधर लेटना पड़ेगा, सर उधर करना जॉइंट्स पे थोड़ा सा नीचे, गर्दन पीछे हाथ रखेंगे सर, रोटेट, हाँ बस बस, एल्बो एक्सटेंडेड नीचे की तरफ, टेक अ डीप ब्रेथ, ब्रीथ आउट, इसी तरह लेटे रहेंगे। हिप वगैरह में भी पेन आता है ना आपको? हाँ, मान के चलो आप सारे जॉइंट्स में पेन है इस समय। इसको सर मोड़ेंगे थोड़ा सा, बिल्कुल लूज छोड़ेंगे, हाथ हटाइए वहाँ से, रिलैक्स। अब आपको ये करना है, ये चीज़ ना फिक्स हो गई है लगभग, ये कोई भी कम है। ठीक है, मोड़िए पैर को, मोड़िए, अंदर अंदर पुश करिए, दबाइए इसको, अंदर दबाइए और तेज दबाइए, बिल्कुल थोड़ा सा लूज, हल्का सा लूज, हल्का दबाते रहिए, हल्का दबाइए, बस ठीक है, सीधे रखिए सर पे, टेक अ डीप ब्रेथ, ब्रीथ आउट, ब्रीथ इन, ब्रीथ आउट, लोअर जॉइंट्स पूरे टाइट हुए पड़े, ठीक, थोड़ा सा मोड़िए, ब्रीथ इन, ब्रीथ आउट, देखो ये इसी ऑन कर, ब्रीथ इन, ब्रीथ आउट, बस रिलैक्स, देखो ये इसी ऑन कर, टेक अ डीप ब्रेथ, ब्रीथ आउट, इस वाले पैर में भी दर्द था, थोड़ा सा इधर करेंगे, लेग स्ट्रेटर, लॉन्ग एक्सेस, डिस्ट्रैक्शन, टेक अ डीप ब्रेथ, ब्रीथ आउट, बस सर अभी वॉक करेंगे, एक बार फिर से वॉक करेंगे,